दोस्तों ये भाई साहब हर दिन चॉकलेट से नई नई चीजें बनाते रहते हैं, लेकिन आज इन्हें अपनी माँ के इलाज के लिए बहुत सारे पैसे की जरूरत है। तभी इस भाई साहब को एक अमीर आदमी का कॉल आता है और वो कहता है कि अगर तू चॉकलेट से एक ड्रैगन बना देगा तो मैं तुझे 1 लाख रुपए दूंगा। जो सुनते हैं ये भाई साहब खुश हो जाते हैं, क्योंकि ये भाई साहब चॉकलेट से नई नई चीजें बनाने में माहिर हैं। दोस्तों आपको क्या लगता है कि सच में ये भाई साहब चॉकलेट से ड्रैगन बना देंगे? उसे देखने से पहले हे भोलेनाथ जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसके परिवार के ऊपर आपकी कृपा लग जाए। दोस्तों ये भाई साहब अंत में अपने कलाकारी और मेहनत से चॉकलेट से ड्रैगन बनाकर 1 लाख रुपए जीत जाते हैं और अपनी माँ की इलाज कर लेता है।